पैरालिसिस को हिंदी में लकवा, पक्षाघात या फालिज कहते हैं। इसमें शरीर के किसी हिस्से की मांसपेशियां काम करना बंद कर देती हैं, जिससे हिलना, डुलना या महसूस करना मुश्किल हो जाता है। ये स्थिति अस्थायी या स्थायी हो सकती है और इसके मुख्य कारण स्ट्रोक, चोट या नसों की बीमारी होते हैं। यदि आप पीड़ित हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। लकवे का एकदम सटीक इलाज अब आपके उज्जैन शहर में पता है। महाकाल कायरो केयर एंड वेलनेस सेंटर, थाबला फांटा, उम्हेल रोड, उज्जैन।